अरे बाप रे, ये बंदी गंदा तालाब में नहाकर जब सुबह सोकर उठती है तो कई सारे शरीर में फोड़े होते हैं और रोते रोते ये बंदी हॉस्पिटल चली जाती है। तभी डॉक्टर इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले ब्लेड से सभी कीड़ों को बाहर निकाल लेता है और बचे हुए कीड़ों को चिमटी से बाहर निकालने लगता है। उसके बाद ब्लेड से जैसे ही गंदी चमड़ी को काटता है तो अंदर में कई सारे गंदे कीड़े होते हैं। उसके बाद जैसे ही सभी कीड़ों को काटकर हटाता है और केमिकल स्प्रे मारता है तो अंदर से जहरीला सांप निकलता है। ये देख डॉक्टर भी हैरान हो जाता है और बचे हुए कीड़ों को लाइन बाय लाइन चिमटी से निकालने लगता है। बंदी मरने लगती है क्योंकि पूरे कीड़े और सांप अंदर के सामान को खा चुके होते हैं। और आगे कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप हैरान हो जाएंगे। उसे देखने से पहले मां लक्ष्मी जी का नाम लेकर इस वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आपको कभी पैसे की कमी ना हो। दोस्तों, अंत में बंदी की मृत्यु हो जाती है